हेलो गाइस, ये देखिए अब दुकान से हम आ गए और पूरा भीगते हुए आए हैं। आज पहली बार इतना भीग के आ रहे हैं बारिश में। और जैसे दुकान से निकले बहुत तेज़ बारिश होने लगी। हम लोग को लगा पिछले बार जैसा कि बारिश रुक जाएगी, लेकिन और तेज़ हो गई। और कुछ हम लोग को ख़रीदना भी था, दवाई वगैरह का, फल उल लेना था, तो बारिश रुकी ही नहीं। बहुत तेज़ बारिश थी, बहुत ये हम लोग भीग गए। ये देखिए ये पूरा भीगे हुए। ये देखिए ये घी लाए हैं और ये ब्रेड लाए हैं। तो छमछम बारिश के मौसम में ब्रेड पकौड़ा बनाया जाए। वैसे तो खाना नहीं है मुझे, लेकिन फिर भी हस्बैंड जी का डिमांड है कि ब्रेड पकौड़ा बनाए। और इस ठंडे ठंडे बारिश में दूध वाली चाय का आनंद ही कुछ और है। तो अभी तो आए हैं, देखते हैं, चाय ब्रेड पकौड़ा बनाते हैं। और ये है थोड़ा सा प्रसाद है पूजा करने के लिए। ये भी एकदम भीग के बारिश का आनंद उठा रहे हैं मेरे हबी। ये पूरे बालों से ये इनका बारिश छलक रहा है, ये शर्ट है। तो इस तरह से हम लोग काम का आनंद लेते हैं। घर पे आओ तो फिर खाने का चिंता है, चाय खाना। तो ये हमारा है, अब देखते हैं चाय नाश्ता कुछ बनाते हैं। तो इस तरह से आज की ड्यूटी ख़त्म है और कल है, तो कल जाना है। कल देखते हैं कितना बारिश होता है। तो बारिश होती है तो थोड़ा बहुत तो भीगना पड़ेगा ही। ओके गाइस, बाय बाय, थैंक यू। ये हमारा चाय पकौड़ी बन के रेडी हो गया। और ये टीवी चल रहा है और उधर बारिश भी चालू है। काम करने के बाद खाना तो जरूरी है, और खिलाना भी बहुत जरूरी होता है। चाय पकौड़ी बन गया और चाय पकौड़ी खाना तो खाएंगे। और उसके बाद देखते हैं डिनर में क्या बनता है। चाय पकौड़ी बन के रेडी हो गया और ये टीवी चल रहा है और उधर बारिश भी अभी चालू है। तो काम करने के बाद खाना तो ज़रूरी है और खिलाना भी बहुत ही ज़रूरी होता है। तो ये चाय पकौड़ी बन गया और हम लोग चाय पकौड़ी का आनंद उठाएंगे। और इसके बाद फिर देखते हैं डिनर में क्या बनता है। ओके, बाय बाय।